ત્યારે તેનો પ્રેમી ત્યાંથી ભાગી ગયો હતો અને તરુણી પણ ભાગવા જતા તે પડી ગઈ હતી અને બાદમાં ઘરે આવીને સુઈ ગઈ હતી અને સવારે ઝાડ સાથે ગળે ફાંસો ખાઈને તેણે જીવન ટૂંકાવી લીધું હતું તરુણી પિતા સાથે મજૂરી કામ કરતી હતી દીકરીના મોતને લઈને પરિવાર શોકમાં ગરકાવ થઈ ગયો હતો આ મામલે પોલીસે વધુ તપાસ હાથ ધરી છે તો બીજા બનાવમાં મળતી માહિતી મુજબ મૂળ મહારાષ્ટ્રના જલગાંવના વતની અને હાલમાં સુરતના ડિંડોલી વિસ્તારમાં રહેતા રોહિત દાસ મજૂરી કામ કરીને પરિવારનું ગુજરાન ચલાવે છે તેઓનો તેર વર્ષનો પુત્ર ધોરણ સાતમાં અભ્યાસ કરતો હતો તે દરમિયાન બપોરે શાળાએથી છૂટીને તે ઘરે આવ્યો હતો અને બહેન મિત્ર પાસે નોટબુક લેવા જવાનું કહીને સાયકલ લઈને તે નીકળ્યો હતો નોકરી પરથી ઘરે આવેલી માતે અભ્યાસ અંગે ઠપકો આપ્યો હતો જે બાદ વિદ્યાર્થી ઘરમાં ફાંસો ખાઈને જીવન ટૂંકાવી લીધું હતું વાલસોયા દીકરાના મોતને લઈને પરિવાર શોકમાં ગરકાવ થઈ ગયો હતો અશોકભાઈ પાટીલ અશોકભાઈ ક્યાં ઘટના બની હતી કબ બની હતી અને એ કોણ જગ્યા પર રહેતા હતા एक्चुअली तो ये घटना बनी कल दोपहर में ढाई से तीन बजे के बीच में और जिसने सुसाइड किया है वो लड़का खाली बारह साल का है सातवें में, में बढ़ रहा था और उसी बाजू में स्कूल है उसमें गुजराती मीडियम में था ईश्वर पर आना क्या घटना बनी थोड़ा बताओगे घटना में ऐसा आपको अगर डिटेल में बताने जाओ तो बच्चा है उसका पिताजी वो नौकरी जाता है और लड़का जो साइकिल लेके बाहर घूमने गया था एक्चुअली उसकी मम्मी ने उसे कुछ काम बोला था तो उसको आने में देर हो गई जब लड़का आने में देर हुई तो उसकी मम्मी ने उसे डांटा कि तू लेट हो गया मैं तेरे पपा के पास सहना बोलता हूँ प्पा को फोन लगाती हूँ तो ऐसा करने में जब वो मम्मी फोन ले रही थी तो बच्चे ने बोला कि पप्पा को फोन मत कर तो फोन लेने में वो फोन नीचे गिर गया उसका डिस्प्ले टूट गया तो लड़का थोड़ा तो डर गया उसके बाद उसकी मम्मी अगले रूम में बैठी थी लड़का बोलता है मैं पढ़ाई करता हूँ और पीछे वाले रूम में जाके पढ़ाई कर रहा था तो उसके मन में क्या आया तो उसने सब वापस सुसाइड कर ली एक ऐसा मैसेज दो आज के बच्चे जो मोबाइल खेलते हैं सर तो क्या है मोबाइल का देखो ये रिजल्ट आया है आप ऐसा एक मैसेज दो कि और कोई बच्चा ना देखो मैं एक समाज से तरीके से भी काम करता हूँ सूरत के अंदर तो मेरा सभी समाज के लोगों से एक मैसेज है कि बने वहां तक अपने बच्चों को मोबाइल चीज से दूर रखो मोबाइल अच्छा भी है लेकिन जितना आप अच्छे के लिए उसका यूज करते हो उससे कई गुना गलत के लिए उसका यूज होता है और समाज में बहुत सारी घटना ऐसी बनती है जिसका रीजन खाली और खाली मोबाइल आता है मोबाइल बच्चों से दूर रखो मोबाइल तो में अगर आप बच्चों को इंटरटेनमेंट के लिए दे रहे हो तो ये बहुत गलत चीज है अगर मोबाइल आप चांस देते भी हो तो आप पहले देखो कि आपका लड़का जो है मोबाइल के अंदर क्या देख रहा है ये आपका एक पिता होने के नाते माता होने के नाते आपका फर्ज बनता है और मोबाइल से सब घटना बनती है बने वहां तक आप मोबाइल दो ही मत और बच्चों को साथ में रखो बच्चों को प्रेम दो बच्चों को प्यार से सिखाओ और सही बुरा क्या है उसको बताओ कि ताकि आगे चल के अपना बच्चा ये सब पगला नहीं भरे उसके बाप काम बहुत जुड़ी काम करते है मम्मी आंगनबाड़ी में और पप्पा डायमंड में नौकरी करने जाते के है के के वैसे हम लोग महाराष्ट्रीय है और सूरत में यहाँ रही हो गए मैं उसका भाई लगता हूँ